भाई देख लो गांव को, पानी देखो रोड पे आने वाला है, बिल्कुल झकास पूरा भरा हुआ है। और वो देखो पानी निकाल रहे गांव में से, आपको दिखा देता हूँ। ये देखो ट्रैक्टर लगे हुए हैं पानी, ये देखो नाली, बिल्कुल पानी ही पानी दिखेगा आपको हर जगह। दब के बारिश हो रही है। इन दोनों को घुमा लेगा, अभी बारिश हुई थी 2 मिनट पहले, अब इनको घुमाने लेके आया हूँ। ये देखो, ये देखो पानी निकाल रहे हैं वहाँ पे, नाली वगैरह। ये तो ठीक है,